हेलो दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में देख लेते हैं जल्दी से। मेरे पास कुछ पार्सल्स हैं, होम डेकोर आइटम्स का मिनी हॉल है, अमेजोन से मैंने मंगाया। तो सबसे पहले है ये स्नोफ्लेक्स लाइट, जो कि 25 एलईडी वार्म लाइट है और ये क्रिसमस डेकोरेशन के लिए मैंने मंगाई है। स्नोफ्लेक लाइट है और सेकंड बहुत ही प्यारी लग रही है। सेकंड आइटम है मेरा ये। तो नेक्स्ट डेकोर आइटम मैंने ये खोल दिया है, जिसमें कि है बेल्स हैं, जो कि 30 पीसेस बेल्स आए हैं। मेरे जिंगल बेल्स हैं, ये मेटल बेल्स है और ये भी मैंने क्रिसमस डेकोरेशन के लिए ही मंगाए हैं। इनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा हैवी मेटल तो नहीं है, लेकिन फिर भी अच्छा है और कुछ इसमें साउंड भी है। तो कुल मिला के ठीक ही है, क्योंकि 30 पीसेस है और प्राइस भी बहुत ज़्यादा नहीं है। प्राइस में सबका डिस्क्रिप्शन में आपको लगा दूंगी और आप लिंक वगैरह भी चेक कर लिए। तो चलिए, खुल गया है ये तीसरा होम डेकोर आइटम, जिसमें कि है क्रिसमस डेकोरेशन के लिए गार्लैंड है स्नो वाली। एक तो डार्क ग्रीन कलर है, इसकी वजह से मैंने ये मंगाई थी। तो ये तीनों आइटम हो गए क्रिसमस डेकोरेशन के। इसमें 6 पीसेस और क्वालिटी बहुत अच्छी है अमेजोन से। बाय, नेक्स्ट पार्ट जरूर देखिएगा।